अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ्रेंड्स, आप सब कैसे उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो ये पिस्टल है, तकरीबन मैंने 2.5 साल पहले जो है, तकरीबन 2-2.5 साल पहले जो है मैंने बनाई थी एक दोस्त के लिए। तो इसमें जो है छोटा सा इशू आया था। इसके ऊपर तकरीबन मैंने जो है एनी टाइम पे मेरे चैनल पे जो टॉप वीडियो है वो ये है, इसकी है। तकरीबन इसके ऊपर है 50 राउंड मैंने चलाई, तकरीबन 50-60 थे तकरीबन। तो बहुत ही ज़बरदस्त पिस्टल है। थोड़ा सा इशू आया है इसके अंदर जो है, तो इसका ट्रैगर थोड़ा सा सख्त हुआ है। आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ। तो इसका ट्रैगर आप देख ये देख लें। ट्रैगर में थोड़ा सा इशू है, बाकी जो है फायर वगैरह करता है। लेकिन इसकी इंशाल्लाह मुकम्मल डिटेल वीडियो जिसको आप किस तरह रिपेयर कर सकते हैं अपने घर में, तो इंशाल्लाह इसके ऊपर जो है मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। तो ये पिस्टल जो है तकरीबन मैंने उसको लिए दोस्त के लिए तकरीबन जो है 13-14 हज़ार तक तकरीबन बनाई थी। तो आजकल की तकरीबन इसकी भी लोकल पिस्टल की प्राइस जो है आसमानों तक पहुँच चुकी है। तो ये अच्छी पिस्टल है, अगर आप साथ ही इसमें इंटरेस्ट